हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गुड हेल्थ फार्मेसी 8948 में। फ्रेंड्स, हेल्थ इज वेल्थ। आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। एंड फ्रेंड्स, हैप्पी न्यू ईयर 2023 टू माय ऑल यूट्यूब फैमिली एंड माय ऑल व्यूवर्स। तो फ्रेंड्स, आई होप आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आप लोग का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल गुड हेल्थ फार्मेसी 8948 में। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं, ऑल ऑफ यू कैन सी, आप लोग देख सकते हैं आज हमारे चैनल के वीडियो के माध्यम से जानकारी करेंगे आस्थालीन 100 ml सिरप के बारे में। फ्रेंड्स, इसका यूज कहाँ पे किया जाता है, डोज क्या होता है, फ्रेंड्स कंपोजिशन क्या होता है, साइड इफेक्ट एंड बेनिफिट। तो फ्रेंड्स, पूरी नॉलेज के लिए हमारे इस चैनल के वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं अभी मेरे पास आस्थालीन 100 ml सिरप है। इसके MRP की बात करें तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं MRP 19 रुपीज़ 4 पैसे MRP होती है। आप कुछ कंसेशन के साथ केमिस्ट शॉप से इसे परचेज कर सकते हैं। नाउ फ्रेंड्स, मैन्युफैक्चरिंग डेट की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं जून 2022 एंड एक्सपायरी डेट है फ्रेंड्स मई 2024। एंड कंपनी की बात करें तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चर्ड बाई RMFD बाई सिप्ला लिमिटेड कंपनी की दवा है, जो कि एक अच्छी कंपनी मानी जाती है। फ्रेंड्स, फॉर नॉलेज फ्रेंड बताना चाहेंगे, आस्थालीन सिरप एक पॉपुलर सिरप है जो कि डॉक्टर के पर्चे पे मिलने वाली दवा है। नाउ फ्रेंड्स, कंपोजिशन की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं ईच 5 ml कंटेन सल्बूटामाल सल्फेट IP इक्विवेलेंट टू सल्बूटामाल 2 mg कंपोजिशन होता है। फ्रेंड्स, ईच 5 ml कंटेंट्स की बात करें तो नाउ फ्रेंड्स, आस्थालीन सिरप के यूजेस के बारे में बात करें तो यह एडल्ट एंड चिल्ड्रन दोनों के लिए यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, नाउ फ्रेंड्स, एक बार दोबारा रिवाइज करना चाहेंगे जिससे हमारे इस चैनल के वीडियो के माध्यम से आपको पूरी नॉलेज मिले। नाउ फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं ब्रांड नेम की बात करें तो मैं पास से दिखाना चाहूँगा। आप लोग देख सकते हैं आस्थालीन ब्रांड नेम से आता है। फ्रेंड्स, कंटेंट की बात करें तो सल्बूटामाल सल्फेट IP इक्विवेलेंट टू सल्बूटामाल 2 mg कंटेंट्स होता है। फ्रेंड्स, नाउ फ्रेंड्स, डोज की बात करें तो फ्रेंड्स, आई डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन आर 2.5 ml मॉर्निंग इवनिंग आफ्टर मील और बिफोर मील आप डोज ले सकते हैं। आर डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन, कंसल्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नाउ फ्रेंड्स, जानकारी की बात करें आस्थालीन सिरप का यूज कहाँ पे किया जाता है तो फ्रेंड्स, जानकारी के लिए बताना चाहेंगे आस्थालीन सिरप डॉक्टर के पर्चे पे मिलने वाली दवा है। फ्रेंड्स, जिसका मुख्य रूप से यूज COPD। फ्रेंड्स, COPD की बात करें तो फ्रेंड्स, इसके लक्षण जैसे खांसी, सांस लेने में परेशानी, फ्रेंड्स सांस फूलना आदि के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स, इसका मुख्य रूप से यूज दमा COPD के इलाज में उपयोग किया जाता है। फ्रेंड्स, वर्क कैसे करता है फ्रेंड्स, तो वर्क की बात करें तो फ्रेंड्स, यह वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देता है, जिससे फ्रेंड्स वह चौड़ा हो जाता है और सांस लेने में आसानी होती है। फ्रेंड्स, नाउ फ्रेंड्स, आस्थालीन सिरप के मुख्य बेनिफिट की बात करें तो मुख्य रूप से सिरप का यूज कहाँ पे किया जाता है तो फ्रेंड्स, फॉर नॉलेज बताना चाहेंगे आस्थालीन सिरप का यूज मुख्य रूप से दमा COPD में मुख्य रूप से इस सिरप का यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, अदर बेनिफिट की बात करें आस्थालीन सिरप का यूज अदर बेनिफिट में तो फ्रेंड्स, ब्रोंकाइटिस, फ्रेंड्स सांस लेने में दिक्कत, फ्रेंड्स बच्चों में अस्थमा आदि में सिरप का यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, नाउ फ्रेंड्स, साइड इफेक्ट की बात करें तो फॉर नॉलेज बताना चाहेंगे रिसर्च के आधार पर आस्थालीन सिरप के निम्न साइड इफेक्ट देखे जा सकते हैं, जिसमें फ्रेंड्स आपको सिर दर्द, फ्रेंड दिल की धड़कन बढ़ जाना, हृदय गति बढ़ना, मांसपेशियों में क्रैम्प, फ्रेंड्स आज साइड इफेक्ट दिख सकते हैं। ऐसा होने पर इमीडिएट अपने फैमिली डॉक्टर, फार्मासिस्ट अथवा मेडिकल प्रैक्टिशनर से संपर्क करें। फ्रेंड्स, फॉर नॉलेज बताना चाहेंगे ये जो मेरा वीडियो है ओनली मेडिसिन के नॉलेज के लिए। कोई भी दवा परचेज करने से पहले एक बार अपने फैमिली डॉक्टर से कंसल्ट करें। जो व्यूअर हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए, जिससे हमारे चैनल के वीडियो के माध्यम से आने वाले सभी मेडिसिन के नोटिफिकेशन और हेल्थ संबंधी नोटिफिकेशन आपको ईजिली प्राप्त होता रहे। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स, हमारे चैनल के वीडियो के माध्यम से आपको एक पॉपुलर सिरप आस्थालीन के बारे में नॉलेज आपको अच्छी लगी हो। गुड इवनिंग फ्रेंड्स, जय हिंद फ्रेंड्स।